हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सब लोगों का फिर से अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं और इस बार हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे डिफरेंट रॉक मास क्लासिफिकेशन के ऊपर। और बेसिकली रॉक मास क्लासिफिकेशन ये हमारा लेक्चर रहेगा रॉक मास रेटिंग के ऊपर। तो रॉक मास रेटिंग और डिफरेंट रॉक मास क्लासिफिकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स के लिए। बेसिकली इन्वेस्टिगेशंस ऑफ मेगा सिविल स्ट्रक्चर्स लाइक डैम, ओके, हाईवेज, टनल्स, रोड टनल्स और वाटर कंडक्टर सिस्टम, अंडरग्राउंड वाटर कंडक्टर सिस्टम फॉर इन रॉक्स as well as for the railway tunnels. Okay. So rock mass classification is very important for the mega civil structures. So in this lecture we will discuss that one, and different rock mass classification we will complete in our whole series. So basically this lecture is divided into two parts. First part, we will cover borehole logging as well as the rock mass rating. In second part we will cover other queue system as well as some more classifications also. So let's start. So before going to the detailed lecture, I request you please subscribe this channel and share this channel also, because this has lots of information and this information is good for the professionals geologist as well as for the student of the geology, because these classifications are very important for the gate purpose. Okay, gate examination purpose as well as geological purpose. In geological this UPSC examination, in UPSC examination there was a question, and in that question they always ask about the investigation of the dam, investigation of the bridge foundation, investigation of the tunnels, etc, etc. So basically this rock mass classification is very important, and based on rock mass classification we can design the support system as well as we can take the different safety measures during the construction or excavation of the tunnels and tunnels for different purposes. Okay, so our first thing here, we have a borehole, and in this borehole you can see this is a borehole performer, and this in this borehole performer you can see here we have a project name. So for the geological purpose you can write the project name here. This is a standard performer. Then you can write the drill hole number, del seat 1, seat drill hole seat number, then location, bearing of the hole, collar elevation of the hole, then started date of the started date, then completed date, ground elevation, then angle with horizontal, because we propose the borehole drilling for the subsurface investigation, and subsurface investigation we propose, I means drill hole for different angles. So this different angle basically to investigate the subsurface geology. Okay, for example, in pressure shaft, in dam we have a component that is pressure shaft, and what is the use of the pressure shaft? Pressure shaft drive the water from the HRT, headrest tunnel, or the reservoir to the powerhouse, and it's give the rapid kinematic energy. ओके, ये उसको बहुत तेज गति देता है, जिस इस तेज काइनेमेटिक एनर्जी की वजह से ही हमारे जो जनरेटर्स हैं, टरबाइन घूमती हैं तो वो बिजली पैदा करती हैं। तो बेसिकली प्रेशर शाफ्ट आपका प्रेशर को जनरेट करने के लिए एक कंपोनेंट है डैम में जो कि यूज होता है, और ये हमेशा एक हाई एंगल पर होता है। तो सपोज दैट हमें इसका सबसरफेस जानना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, बोर होल को इंक्लाइन करना पड़ेगा। तो इंक्लाइन किस एंगल पे करेगा वो डिपेंड करता है हमारे प्रोजेक्ट पे। तो इसलिए यहाँ पर एंगल विद हॉरिजॉन्टल, अगर हमारा इंक्लाइन बोर होल है तो हमें वो यहाँ पर लिखने पड़ेगा, सपोज दैट इज थीटा, और अगर वो वर्टिकल है देन वी हैव टू राइट 90 डिग्री। एंगल विद हॉरिजॉन्टल मींस हॉरिजॉन्टल से 90 डिग्री पर है, वर्टिकल है। Okay, then features means suppose that we are going to investigate the tunnel, so you can write here HRT, headrest tunnel or railway tunnel, like that. Okay, then total depth, कितनी डेप्थ तक हमने ड्रिल किया है, then type of core barrel, okay, सिंगल ट्यूब है, डबल ट्यूब है या ट्रिपल ट्यूब है, then here we have to write the name of the agency. Okay, then this is geological purpose, this is a general information we have to write for the different you can say projects. So here
हमें यहाँ पर जियोलॉजिकल पर्पज के हिसाब से ये पूरा कॉलर बनाया गया है। तो इस कॉलर में फर्स्ट कॉलम है आपका एलिवेशन। सो हमें यहाँ क्या करना है, जो भी हमारा स्टार्टिंग डेप्थ है उसको यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ओके, इसको आप मीटर में, फीट में, जो भी आपकी कन्वेंशनल यूनिट है उसको हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं। देन डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में क्या है, हम लोगों को लिखना है कि हमारा रिकवरी में क्या है या स्टेटा क्या है। सपोज दैट हम लोग ड्रिल कर रहे हैं लूज मटेरियल में, तो लूज मटेरियल में हम लोग ड्रिल कर रहे हैं, तो यहाँ पे लूज मटेरियल में हम लोग लिख सकते हैं कि 0 मीटर से और 0.5 मीटर तक हमें सॉइल मिला है। तो सॉइल की प्रॉपर्टी को हम यहाँ लिखेंगे, वो आपका सैंडी सॉइल है, क्लेई सॉइल है या ऑर्गेनिक सॉइल है, जो भी है उसका डिस्क्रिप्शन, पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। ओके, देन 0.5 से 1 मीटर तक हमें फिर रॉक मिलना शुरू हो गया। यहाँ पर ये रॉक है, तो रॉक में हमें जो भी टाइप का हमें रॉक मिलता है, चाहे वो आपका क्वार्टजाइट है, चारनोकाइट है, ओके, नाइस है, जो एवरीथिंग वी हैव टू राइट दैट रॉक नेम बेस्ड ऑन द टेक्सचुअल डिस्क्रिप्शन। टेक्सचुअल डिस्क्रिप्शन क्या हुआ, उसका ग्रेन क्या है, साइज ऑफ ग्रेन, ओके, कलर क्या है उसका, कोई स्पेशल ऑब्जर्वेशन है कि नहीं है उसमें, ठीक है, वो हमें सब का सब यहीं पर लिखना है। ओके, देन डेप्थ। डेप्थ इन द मीटर, ये यहाँ पर तो हम लोग एलिवेशन की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम डेप्थ कर रहे हैं कि हमारा कोलर एलिवेशन, बोरहोल कितनी डेप्थ तक नीचे ड्रिल्ड हो गया है, तो वो डेप्थ हम लोग यहाँ पर देंगे। और यस, आप लोग ये भी पूछ सकते हैं कि ये परफॉर्मा यही हमने क्यों लिया है। एक्चुअली दिस इज इंडियन स्टैंडर्ड, आईएस कोड के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, आईएस कोड का यही स्टैंडर्ड है। इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप लोग ले सकते हैं। स्टैंडर्ड क्यों बनाए जाते हैं? स्टैंडर्ड इसलिए बनाए जाते हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशंस को गैदर कर सकें, और स्टैंडर्ड हमें बताते हैं हमें एट लीस्ट कितनी इन्फॉर्मेशन को गैदर करना है। उससे ज़्यादा चलेगा, बट उससे कम इन्फॉर्मेशन हम लोग एक्सेप्टेबल नहीं है किसी भी मेगा स्ट्रक्चर के लिए, ठीक है। इसलिए हम लोग इंडियन स्टैंडर्ड या स्टैंडर्ड्स बनाते हैं, उसी को हम लोग स्टैंडर्ड्स कहते हैं, ठीक है। देन यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, लोग प्रोवाइड करना है। जैसे कि लोग मीन्स सिंबल्स, जियोलॉजिकल सिंबल्स। यहाँ पर सॉइल है तो सॉइल को हम डैश डैश से दिखा सकते हैं, लाइक दैट। फिर यहाँ पर मान लीजिए कि ग्रेनाइट आया था आपका, ओके, ग्रेनाइट रॉक एक्सट्रैक्ट की थी, तो ग्रेनाइट का सिंबल होता है प्लस, तो यहाँ पे हमें सिंबल से लोग को दिखा देंगे। देन ये एक और कॉलम है जिसमें है साइज ऑफ कोर पीसेस। तो साइज ऑफ कोर पीसेस क्या होता है, सपोज दैट वी ड्रिल ए बोरहोल अप टू द 1 मीटर और 1.5 मीटर, दिस इज रन, टोटल रन। रन क्या होता है कि एक रन में, एक बार ड्रिल रोड नीचे जाने पे कितने मीटर तक मैक्सिमम ड्रिल कर सकती है, ठीक है। जो ड्रिल रोड के अंदर जितना स्पेस होता है, उस स्पेस में कितना आपका कोर आ सकता है, उसको हम बोलते हैं मैक्सिमम रन। तो मैक्सिमम रन जो है वो डिपेंड करता है डिफरेंट डिफरेंट रिग्स पे। तो रिग्स की जो आपकी कैपेसिटी होगी, उसी के हिसाब से आपका जो टोटल रन का जो लेंथ है वो डिपेंड करता है। रिग का लेंथ आपका 1 मीटर भी हो सकता है, 1.5 मीटर भी हो सकता है, 2 मीटर भी हो सकता है, 3 मीटर भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, रन आपको गिवन होगा। ओके, सो मैक्सिमम रन में हमारा कोर रिकवरी कितने आए हैं, और उस रिकवरी में मान लीजिए कि हमारे पास ये एक कोर आया है, ओके, और इसका लेंथ है आपका 10 सेंटीमीटर। तो हमें यहीं पे लिखना है कि कितने जो लेस देन 10 सेंटीमीटर का, फिर हमें एक और लोग कोर मिला है जिसका लेंथ है आपका तकरीबन, इसको मान लिया हमने 7 सेंटीमीटर। ओके, देन वी हैव वन मोर, इसका है आपका 5 सेंटीमीटर। तो बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही हमारे पास 10 सेंटीमीटर के दो कोर हैं, फिर 7 सेंटीमीटर के हैं, फिर 5 सेंटीमीटर के हैं। टोटल रन है हमारा 1.5 मीटर। तो 1.5 मीटर को जब हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 150 सेंटीमीटर। तो 150 सेंटीमीटर में 10 सेंटीमीटर के कितने कोर हैं उनको हम ऐड कर लेंगे और उसका परसेंटेज यहाँ से निकाल लेंगे। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर परसेंटेज लिखते हैं डिफरेंट डिफरेंट कोर साइजेस के। तो आई थिंक ये यहाँ से क्लियर है कि कैसे लॉगिंग को किया जाता है। देन स्ट्रक्चरल कंडीशन। स्ट्रक्चरल कंडीशन में क्या, स्ट्रक्चरल कंडीशन एक चीज हमें याद रखनी है कि जहाँ पर भी सोयल होती है वहां पर स्ट्रक्चरल कंडीशन NA होती है, नॉट एप्लीकेबल। स्ट्रक्चरल कंडीशन कहाँ पर होगी, जहां पर आपकी रोक स्टार्ट हो जाएगी। ये यहाँ पर रोक है, तो रोक में हम स्ट्रक्चरल कंडीशन लिखते हैं। सिविल इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं कि अनओरिएंटेड ड्रिलिंग करते हैं, जिसमें ओरिएंटेड ड्रिलिंग नहीं होता है, तो हमारा कोर उसमें क्या करता है, रोटेट होता रहता है। तो रोटेट होने की वजह से जो भी स्ट्रक्चरल हमारी फीचर्स हैं वो क्या करेंगी,
वो उसमें रोटेट कर जाती हैं, तो हम एग्जैक्ट ओरिएंटेशन तो नहीं निकाल सकते, बट हम लोग एंगल निकाल सकते हैं। तो डिफरेंट, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास क्या है, यहाँ पर एक कोर है, ये हमारे पास कोर है और इसमें क्या है, यहाँ पर एक फ्रैक्चर है। ओके, ये फ्रैक्चर है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ये वर्टिकल एक्सिस है, तो वर्टिकल एक्सिस से इसका एंगल मेजर कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि कोर तो ड्रिलिंग बेस ऑन द, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, एंगल ऑफ ड्रिल होल विद हॉरिजॉन्टल। इसको अगर हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल से एंगल को मेजर करेंगे, तो उसी के बेस पे हम लोग इस डिसकंटिन्यूटी का एंगल भी निकाल सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट डिसकंटिन्यूटीज हैं उनके एंगल्स को यहाँ पर नोट करते हैं, एंगल। ओके, तो थीटा इजकल टू एंगल जो भी आ रहा है, मान लीजिए 30 डिग्री, 35 डिग्री या 60 डिग्री, 70 डिग्री। ओके, तो डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स हमें मिलेंगे, उन डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स को हम लोगों को यहाँ पे नोट करना है। यह है स्ट्रक्चरल कंडीशन। तो स्ट्रक्चरल कंडीशन में उन एंगल को लिखना है। अब आप ये पूछेंगे कि इन एंगल्स का हम क्या करेंगे, क्योंकि ये ओरिएंटेड कोर तो था नहीं, बट माइनिंग में हम ओरिएंटेड कोर लेते हैं, तो वहां पे हम लोग एंगल भी निकाल सकते हैं, डायरेक्शन भी निकाल सकते हैं कि किस डायरेक्शन में वो डिप कर रहा है। ओके, देन इसमें क्या करेंगे कि जो भी एंगल आपके पास आया है और सरफेशियल जियोलॉजिकल जो डाटा हमारे पास है, उस डाटा के साथ हम इसको कोरिलेट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये एंगल हम लोग आरएमआर में भी यूज कर सकते हैं और इस एंगल को हम लोग क्यू में भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि क्यू में हमें क्या चाहिए, क्यू सिस्टम। हम लोग अभी नेक्स्ट लेक्चर्स में उनको भी डिस्कस करेंगे, जो भी अपकमिंग लेक्चर्स होंगे, तो उनमें हम देखेंगे कि क्यू सिस्टम में क्या होता है, नंबर ऑफ जॉइंट्स या डिसकंटिन्यूटी हमें लेनी होती है। तो डिफरेंट एंगल के बेस में हम बोर होल में नंबर ऑफ जॉइंट्स भी काउंट कर सकते हैं। तो सरफेस डाटा और सब सरफेस डाटा को कोरिलेट कर सकते हैं, तो एंगल इसलिए हमारे पास इंपॉर्टेंट है। देन परसेंटेज ऑफ कोर रिकवरी। कोर रिकवरी को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, कोर रिकवरी इज इक्वल टू, मीन्स रिकवरी जो भी हमारे पास मटेरियल मिल रहा है ड्यूरिंग ड्रिलिंग, जैसे कि ये हमारे पास एक कोर है, फिर एक कोर ये है, इन दोनों, इन सबको हम लोग जितना भी मटेरियल वापस आएगा ड्रिल रोड के साथ, उसको हम ऐड कर लेंगे। मान लीजिए कि हमने 0.0 मीटर से 1.5 मीटर तक ड्रिल किया, और अब वापस हमारा जो कोर आया वो कितना था, 100, इसको मान लीजिए कि आपका 100 सेंटीमीटर है। ओके, 100 सेंटीमीटर है, मतलब आपका कितना हो गया, 1 मीटर। तो हम इसको कोर रिकवरी को कैसे निकालेंगे, 100 अपॉन टोटल रन 150 इंटू 100। ओके, तो हमारा क्या होगा, इससे हम टोटल कोर रिकवरी निकाल सकते हैं। तो टोटल कोर रिकवरी कितना हो जाएगा, 1000 अपॉन 15। तो 1000 अपॉन 15 को हम काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको काउंट करेंगे तो इसको कैलकुलेट करके हम लोग कोर रिकवरी को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो कैलकुलेट करके अगर इसका निकालें हम लोग, तो ये कितना आएगा, लगभग 66%। तो हमारा यहाँ पर 66% कोर रिकवरी आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग कोर रिकवरी को यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, देन वी हैव आरक्यूडी। आरक्यूडी हम लोग एक डिफरेंट लेक्चर में भी इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आरक्यूडी का फॉर्मूला होता है समेशन ऑफ recovered core those have length more than 10 centimeter, okay, upon total run into 100. This is the formula of RQD in the borehole. So borehole में हम लोग RQD को यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो और RQD को हम निकाल सकते हैं। ठीक है, फिर हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास सो नेक्स्ट पैरामीटर है हमारा फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी। सो फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी में हम लोग क्या करेंगे, एज यू कैन सी हियर, दिस इज फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी। तो फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी में क्या होगा, जो भी टोटल रन हमारा मिल रहा है, रन इज 1.5। तो रन में हम देखेंगे 1.5 मीटर में आपके फ्रैक्चर्स कितने हैं, आपके 10 हैं, 15 हैं, 20 हैं, 5 हैं, ठीक है ना, 7 हैं, कितने हैं, उन फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी को हमें काउंट करना पड़ेगा। देन टाइप ऑफ बिट आपका कौन सा है, एनएक्स साइज है, एचएक्स साइज है, विच वन। देन साइज ऑफ होल का साइज क्या रहेगा वो हम यहाँ लिखेंगे। देन केसिंग का भी साइज हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा। देन डेप्थ ऑफ वाटर, ओके, ग्राउंड वाटर का टेबल कहाँ पर स्टक किया है आपका, कितने मीटर पर है, वो आपका 10 मीटर पे है फॉर एग्जांपल, तो हमें वो नोट करना पड़ेगा ड्यूरिंग ड्रिलिंग। फिर लॉस ऑफ वाटर में ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है हमारा, जिसमें कि हमें देखना पड़ता है कि पानी हमारा कितना लॉस हो रहा है। नील है लॉस ऑफ वाटर, नील मतलब आपका फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी भी कम रहेगा।
सेकेंडरी परमेबिलिटी कम होगा रॉक में, इसीलिए आपका लॉस ऑफ वाटर नील है। अगर पार्शियल आपका ग्राउंड वाटर वाटर जो है ड्रिलिंग वाटर लॉस हो रहा है, तो पार्शियल का मतलब है सेकेंडरी परमेबिलिटी वहाँ पर बढ़ गया है फ्रैक्चर्स की वजह से। देन है कंप्लीटली, कंप्लीटली अगर हो रहा है तो फ्रैक्चर फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा हाई है और मे बी देयर इज ए स्ट्रक्चरल डैमेज जोन, तो वो हमें वर्कआउट करना पड़ेगा। ये एक अलार्मिंग कंडीशन हो जाएगी, इसलिए लॉस ऑफ वाटर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देन इल्यूजन वैल्यू, यहाँ पर हमें परमेबिलिटी की वैल्यू, एक्चुअली यहाँ पर सेक्शंस, जितने सेक्शन में हमने ड्रिल किया, मान लीजिए कि हमारा जो ड्रिल हो रहा है वो 0 से 1.5 के बीच में हो रहा है, तो 1.5 मीटर के जो सेक्शन है उसमें हमारा परमेबिलिटी का कितना वैल्यू है वो हमें यहाँ इल्यूजन में कैलकुलेट करके लिख लेंगे ड्यूरिंग ड्रिलिंग, अगर हम लोग सिंगल पैकर टेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, और अब अगर डबल पैकर टेस्ट कर रहे हैं तो बाद में भी हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, देन रेट ऑफ पेनिट्रेशन, यस रेट ऑफ पेनिट्रेशन भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि रेट ऑफ पेनिट्रेशन हमारा बताता है स्ट्रेंथ ऑफ द रॉक। क्यों बताता है? अगर हमारी मान लीजिए कि स्ट्रेंथ ऑफ द रॉक बहुत हाई है, अच्छी है, तो क्या होगा, रेट ऑफ पेनिट्रेशन हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब अगर आपकी डिसकंटिन्यूटीज बहुत जाती है, रेट ऑफ पेनिट्रेशन भी कम हो जाएगा। ओके, तो रेट ऑफ पेनिट्रेशन हमें बताता है कि स्ट्रेंथ ऑफ द रॉक क्या है, इसलिए ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, फिर एक और कॉलम है हमारे पास कि स्पेशल ऑब्जर्वेशन। स्पेशल ऑब्जर्वेशन, अगर हमें कोई स्पेशल ऑब्जर्वेशन ड्यूरिंग ड्रिलिंग मिल रहा है तो उसको हमें नोट करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि ड्रिलिंग के दौरान कोई एक क्ले का बैंड हमें बीच में मिल गया 5 सेंटीमीटर थिक, या हो सकता है जो हमारे पास कोर मिल रहा है, कोर में कोई मिनरलाइज जोन मिल जाए। ओके, मिनरलाइज जोन, तो मिनरलाइज जोन को हमें स्पेशल ऑब्जर्वेशन में डालना पड़ेगा। तो इसलिए जो भी स्पेशल ऑब्जर्वेशन है, या क्या हो जाए हमारा जो ड्रिलिंग रोड है वो सडन सिंक कर जाए, तो वो भी हमारे सडन ड्रिलिंग रोड हमारा सडन सिंक हो जाए, तो सडन सिंक में भी हमें स्पेशल ऑब्जर्वेशन में डालना पड़ेगा। इसीलिए बोरहोल ड्रिलिंग हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन और होगा कि क्यों इतनी सारी जो रिलेटिव ऑब्जर्वेशंस हैं वो एक साथ क्यों लगाई गई हैं? ऐसा इसलिए लगाया गया है क्योंकि ये डाटा और जितने भी पैरामीटर्स हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि हम मैन्युअली लॉगिंग करते हैं और सबका इंटरप्रिटेशन अलग-अलग हो सकता है। ये पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। तो ये जो पैरामीटर्स हैं ये दोनों एक दूसरे को, जितने भी पैरामीटर्स हैं सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। अगर किसी भी पैरामीटर में कोई गड़बड़ी हुई ड्यूरिंग कलेक्शन ऑफ डाटा, वो कहीं न कहीं आप लोग पकड़ सकते हैं और उसको हम रेक्टिफाई कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा सबसरफेस जियोलॉजी का पता लगा सकें। तो ये मेरा एक लेक्चर था कि हाउ टू प्रेजेंट द ड्रिल होल डाटा। ठीक है, और मुझे लगता है कि मैंने इसमें बेस्ट पॉसिबल इंफॉर्मेशन दी है, तो मुझे लगता है कि आप लोग इसको पसंद करेंगे। और विद दिस नोट मैं आप सब लोगों का धन्यवाद करता हूँ, और मैं दूसरी वीडियो के साथ जल्द ही वापस आऊँगा जो कि इसी का पार्ट होगा। थैंक यू। विद दिस नोट I welcome you all again, and thank you very much to listening me. Okay.